हेलो दोस्तों। आई होप सो आपको आज का वीडियो बहुत अच्छा लगेगा। आज का वीडियो हमारा गुलाबा का है, जो मनाली से कम 20-25 किलोमीटर आगे पड़ता है। और बाकी देखना, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट करना, और कमेंट में ज़रूर बताना कि कैसे है वीडियो। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं वीडियो में।
हम गुलाबा पहुंच चुके हैं और आप ये देखिए कैसा नज़ारा है। और जो ऊपर पहाड़ी आपको दिख रही है वो रोहतांग टॉप है। और कैसा व्यू है यहाँ का। तो अभी हम गुलाबा से निकल रहे हैं और नीचे हम अभी नेचर पार्क जाएंगे। तो सोलंग वैली का देखते हैं, अभी सोलंग वैली भी जाएंगे। वैसे तो प्लान